आज गर्मी के साथ बता दे थोड़ा सा फटाफटी। उसको पूरा मारेगा मैं आके पूरा डीसी मार के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अभी पूरा सपोर्ट मारेगा करना। नहीं, ऐसे ही बोला। हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल बिग कैट व्लॉग्स। पहली वीडियो में आप लोगों को दिखाया जोगी पापा। अब हम लोग जाएंगे कुआलपरा में। एक बार गए थे लेकिन उस जगह में नहीं, अब दूसरे जगह में जाने का कोशिश करेंगे। और हम लोग कुआस गया नारायण सेतु ब्रह्मपुत्र रिवर के ऊपर है, तो यह है वो ब्रिज। और हम जा रहे हैं, अब 4 लोग या 5 लोग जा रहे हैं। और चलो क्या क्या होता है क्या क्या नहीं होता वो दिखाने का कोशिश करेंगे। तो चलो यहाँ से वीडियो को शुरू करते हैं। I've never had anyone complete the words I say. तो फ्रेंड्स, पुल के इस पर आके थोड़ा सा रुक गया क्योंकि गर्मी बहुत है। भाई आज गर्मी के साथ बता दे थोड़ा सा फटाफटी। कहना क्या चाहते हो? गजब बेइज्जती है। बहुत ही डेंजर है और 3 बंदा अभी भी आया नहीं है, इसलिए हम उन लोगों को वेट कर रहे हैं। आ रहे हैं वो 3 लोग, बहुत दूर है अभी भी, इसीलिए उन लोगों को वेट कर रहे हैं। और बहुत ज़्यादा भूख लगी यार। टाइम कितना हुआ? टाइम 12:26 हो गया, लेकिन अब तक एक भी खाना पेट में नहीं गया। इसीलिए अब हम लोग कुछ खाएंगे, उसके बाद हम लोगों से मिलता है क्योंकि बहुत भूख लगी यार। और एक बंदा अभी भी आया ही नहीं, फिर क्या हुआ पता नहीं, आया ही नहीं है। उसे रोक कर पानी वानी खरीद कर खा कर फिर चलते माकरी डेस्टिनेशन पे। माकरी से बहुत 10 किलोमीटर दूर होगा, उस जगह में जाएंगे। वाटरफॉल दिखाने का कोशिश करेंगे आप लोगों को। तो वीडियो से बने रही है, तो चलो वीडियो को यहाँ से शुरू करते हैं। तो भाई लोग बहुत ज़्यादा भूख लगे, तो इसलिए हम लोग पाव रोटी घर के लेके आए। और ये पानी का बोतल, अब इसे खाएंगे और पेट का भूख मिट जाएगा। तो फ्रेंड, जो इसी जगह में मिलता है प्यारी प्यारी चौकरी, उस जगह का नाम है माकरी। कैसा लगा मेरा मजाक? तो हम लोग माकरी पहुंच गया। इस भाई की उस मेहमान की घर में जाने वाला है अपन। तो देखिए वीडियो कैसा लगे कमेंट करके जरूर बताना। और एक वाटरफॉल में जाने वाला है, तो देखिए वीडियो और वाटरफॉल की देखने का प्रतीक्षा कीजिए, तो दिखाएंगे थोड़ा समय बाद ही। तो भाई लोग, आप लोगों को मैं एक बात बोलना चाहती हूँ, कुआलपरा इतना सुंदर है, इतना सुंदर है, इतना देखने वाले जगह है, इतना प्रकृति है यहाँ पर, इतना ग्रीन ग्रीन है कि आप लोग देखकर बोलोगे वाओ। इस बार नहीं हो रहा है ना, एक बार देख लो। क्यों मैं सच कह रहा था ना, ग्रीन ग्रीन है ना, इतना ग्रीनरी है, इतना ग्रीनरी है कि यहाँ पर ऑक्सीजन का थोड़ा सा भी दिक्कत नहीं होता लोगों को, क्योंकि आप हमको पता चल रहा है इतना ग्रीनरी है। तो आगे चलते हैं, ये दिखाने के लिए आप लोगों को कैमरा ऑन किया। तो भाई लोग, हम लोग जहाँ से वीडियो शुरू किया था उस जगह से लगभग 20 किलोमीटर तक ओए माँ को आ गया। और आप कितने दूर है? दोरोनी है। हाँ, ये दोरोनी में पहुँच गए हम लोग। और यहाँ से कितने दूर है? और यहाँ से ज़्यादा नहीं है, और 2 किलोमीटर 6 किलोमीटर होगा। हाँ, 2 किलोमीटर 6 किलोमीटर के बाद आप पहुँच जाएगा अपना डेस्टिनेशन। तो वीडियो को इतना दूर तक देखा तो उस जगह को भी देख लीजिए, उस जगह के देखने के लिए तो बनाया ना। तो ये रास्ता थोड़ा सा खराब है, इसीलिए ओ माय गॉड, इसीलिए थोड़ा सा ऐसा हो रहा है। तो थोड़ा सा दूर जाने के बाद 6 किलोमीटर हमारा डेस्टिनेशन मिलेगा। तो उसके बाद आप लोगों को दिखाएंगे अपना जगह जहाँ पर अपन आप लोगों को वेट करके रखा हूँ, जहाँ जाने का सोच रहा हूँ, उस जगह को दिखाने के लिए आप लोग देख सकेंगे। और 10 या 15 सेकंड बाद ही, तो चलो देखिए वीडियो। तो इस ग्रीनरी में चलते लगभग 2 घंटे चलते अबे जल्दी बोल। हम लोग पहुंचने वाला है उस पहाड़ की किनारे में। हम लोग चलने वाला है वहाँ पर नालंगा वाटरफॉल में। तो फाइनली हम लोग डेस्टिनेशन पहुंच गया।
सोना खुल रहा है, कपड़ा खोल दिया और ये सब लोग ऐसे बैठा है। हम लोग पंखे का हवा खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा गर्मी है तो थोड़ा सा रुक लेते हैं। उसके बाद क्या क्या होता है दिखाते हैं। वीडियो को कंटिन्यू कीजिए, मजा आएगा वीडियो में। क्या पड़ा कि हम लोग खाना खाने के लिए बैठ गया और ये लोग खाना खाएंगे। आलू भरता मैं खाऊंगा आलू भरता आलू भट्टा और ये लोग खाएंगे दाल। और ये क्या बोलता है इसे? हास। असमिया में हास बोलता है। मैं नहीं खाऊंगी क्योंकि सावन की महीना चल रहा है, इसलिए मेरे थोड़ा सा बर्फ गिरी है। और अब मैं खाऊंगा आलू और राइस। तो देख लीजिए नहीं, रुको मैं खाना खा के निकलते हूँ। उसके बाद आप लोगों को वाटरफॉल दिखाने के लिए ले जाएंगे। थोड़ा सा रुको। हम लोग अब जाएंगे नहाने के लिए। तो 1 2 3 4 ड्रेस अपन का सेंस। तो मेरा ड्रेस होगा सेंस। अब हम जाएंगे नहाने के लिए झरना में। तो देखिए और नहाने का दृश्य उपभोग कीजिए। भाई लोग देखिए, हम लोग इन भाई साहब के मेहमान के घर से निकल चुके हैं और नहाने के लिए जा रहे हैं। अब कपड़ा चेंज कर लिया और ये खेतों के बीचों बीच ये रास्ता है और ये पीछे पहाड़ों के बीचों बीच एक झरना है, वो ऊपर जा रहे हैं नालंदा झरना में। तो नहाने के लिए जाएंगे और नहा के दिखाएंगे आप लोगों को कैसा लगता है। फिर आप लोगों को के साथ शेयर करेंगे और जाके मिलता है वहाँ पर। तो फाइनली भाई लोग पहुँच गया अपना डेस्टिनेशन और ये पीछे है वो झरना। उसके पास हम लोग जाने का कोशिश करेंगे और नहाने का कोशिश करेंगे। चलो ऊपर जाने की कोशिश करते हैं। ओ फाइनली ओ माय गॉड, क्या देखो यार, क्या नजारा है। एक बार तो अभी हम लोग नहाने का कोशिश करेंगे, कोशिश नहीं नहाएंगे ही, आप लोगों को दिखाएंगे ही कैसा लगता है। एक बार बता, ये जो वाटरफॉल है कहाँ से आता है? तुम तो पहले से आए हो। कहाँ से आता है? हाँ मतलब क्या पानी? हाँ पानी कहाँ से आता है? वो कहाँ से आता है कोई किसी को भी पता नहीं है। हाँ मतलब कहाँ से आता है बस यही है। लेकिन आ रहा है। अब हम लोग नहाने के लिए जाएंगे। ओ कितना ठंडा पानी है, देख लेते हैं। ये लो आप लोगों को भी नहीं ला दिया और आपका पुन जाएगा पानी। कुछ नहीं मोबाइल का पानी के भीतर में जो भीतर की खोलने से कुछ नहीं होता क्योंकि ये मोबाइल ही है। चलो भाई लोग, तो पुल बना गया और यहाँ पर चलेंगे। या अपन अब नहाने के लिए जाएंगे। ओए अपन यहाँ पे पहुँच गया और अब नहाएंगे। तो अपन अब नहाएंगे ये वाटरफॉल के अंदर। बहुत मजा आया लोगों दोस्तों, इतना मजा आया ना, क्या बोलूं आप लोगों को। तो आप लोग यहाँ पर एक बार आएंगे तो बार बार आने का मन करेगा। और क्या बताऊँ आप लोगों को, एक बार आओगे तो बार बार आने का मन करेगा जरूर। मैं आपको चैलेंज करती हूँ। और ये जगह का नाम क्या है भाई बताओ अच्छे से। ये जगह का नाम है नोलोंगा वाटरफॉल और ये जगह में बहुत फेमस है। आप लोग भी आ सकते हैं, आके यहाँ का पूरा मजा ले लो। तो और एक बार आएगा तो बार बार आना मतलब
मन करेगा हाँ हाँ। और इस जगह का कि कहाँ पर है ये नोलोंगा है, नोलोंगा। जी कहाँ पर है? गोलपारा डिस्ट्रिक्ट में है ये, नोलोंगा है ये। हाँ तो आप लोग गूगल मैप में सर्च करिए तो आ जाएगा नालंगा वाटरफॉल। तो ऊपर देखो कितना पिक्चर है, लेकिन ऊपर जाना मना है कि ऊपर बहुत ऊपर है। और रिक्स है, जरा रिक्स है तो इसलिए ओ भाई आप लोग अरे कहना क्या चाहते हो? कैसा लग रहा है आपको? ये फूड अल्टीमेट। ये बहुत अमेजिंग है। तो मेरे नाने का हम खत्म और हम लोग जाएंगे कहाँ पर? हाँ घर में। और कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा। आपको कैसा लगा? आपको तो अच्छा लगेगा। मुझे बहुत अच्छा लगा, इसलिए तो मैं आप लोगों को लेके आया। हाँ ये तो बात अच्छी है। इस भाई को बहुत मन से धन्यवाद कहना चाहती हूँ, क्योंकि इतने खूबसूरत जगह में ये ले आया हम लोगों को। आज तक मैंने ऐसा जगह कभी देखा ही नहीं। तो इतना प्यारा, आप फिर से एक बार देख लो कितना प्यारा जगह है। मॉर्निंग के टाइम पे लोग आया था, लेकिन आप इवनिंग के टाइम में 4 बजे है, इसलिए लोग नहीं आया। लोग एक भी नहीं है, एक बार है 2 1 4 तो और एक बात है, जो फाइका चैनल में जो आके मतलब ऐसे चला जाता है उसको पूरा मारेगा मैं। क्या बोला तूने? आके पूरा डिसी मार के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और मेरा भी एक यूट्यूब चैनल है आर वॉइस फ्लॉग, उसको भी देखना, आएगा डिस्क्रिप्शन में। देखना यार, लिंक रहेगा तो अच्छा लगेगा ना, सब्सक्राइब कर देना। और भाई को भी पूरा सपोर्ट मारेगा करना। नहीं, ऐसे ही बोला। तो चलो सब्सक्राइब कर देना यार। तो थोड़ा सा दिखाना बाकी है, तो रुको, उसके बाद देख के इस वीडियो को खत्म कर देते हैं, ठीक है? तो फ्रेंड नहा धो के हम लोग आ गया घर जाने के लिए रेडी। और आप हम लोग जाएंगे घर जाएंगे और क्या करेंगे? घर ही जाएंगे। और तो क्या बताऊँ, कैसा लगा कमेंट करके बताना उस जगह को। तो थोड़ा सा रुको, उसके बाद वीडियो एंड करते हैं, ठीक है? थोड़ा सा रुको। तो फ्रेंड ब्रिज के ऊपर से वीडियो को आरंभ किया था और यहाँ पर ही ख़त्म करेंगे। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। अच्छा लगा तो अच्छा लिख देना, और बुरा लगा तो डिसलाइक मार देना। जो चीज़ आप लोगों को अच्छा नहीं लगे उसे डिसलाइक मारना ही ज़रूरी है। तो लाइक करना, बुरा लगा तो डिसलाइक। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। तो आज के लिए बाय बाय।